हेलो दोस्तों, क्या हाल है आपका। दोस्तों, अगर आपके भी टाटा स्काई में लगाते सारी आवाज़ एकदम तेज़ हो जाती है तो उसमें एक सेटिंग करनी पड़ती है। तो वो सेटिंग बता रहा हूँ। देखिए, ऑर्गेनाइज़र में जाएंगे, रिमोट में ये बटन होता है, ये वाला, ठीक है। ऑर्गेनाइज़र लिखा है यहाँ पे। ये जब जैसे दबाएंगे तो हमारे को ये सेटिंग आएगी, ठीक है दोस्तों। उसमें हमने यूज़र सेटिंग में जाना है, ठीक है। इसको ओके करना है। और इसमें देखिए साउंड सेटिंग आ रहा है लिखा हुआ, तो इसमें जाना है, इसको ओके करना है। और इसमें देखिए ग्रीन, ये काफ़ी हद तक आगे तक आया हुआ है, 75%। तो इसको हमें पीछे लेके आना है, ये लेफ़्ट राइट बटन से, ठीक है जी। ये देखिए, ये उसके दिए हैं। जैसे आप जैसे ही टाटा प्ले ये लगाते हैं तो उसमें आवाज़ एकदम से तेज़ हो जाती है, तो उसमें तेज़ नहीं होएगी। लगाते सारी ये आवाज़ इसमें जितनी आप रखोगे उतनी रहेगी, ठीक है। ये मान लो मैंने इतनी कर दी है, अब मैं इसमें, और ये नीचे कह रहा है कि ब्लू बटन दबाएं सेव करने के लिए, ठीक है जी। उससे में ब्लू बटन दबा दीजिए आप, ठीक है जी। अब जब भी आप ये आवाज़ आएगी तो इसकी इतनी ही रहेगी, ज़्यादा नहीं रहेगी। अगर इससे भी और कम करना चाहते हैं आप, बंद रहे, तो दोबारा इसको खोलिए और दोबारा इसको पीछे ले आइए और ये देखिए, ठीक है जी। अब बिल्कुल साउंड बंद हो गई है। अब जब भी आप चलाएंगे इसमें तो आप हल्के हल्के कम भी कर सकते हो रिमोट से। तो ये छोटी सी सेटिंग थी जो, अगर आपके यूज़फुल हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए। धन्यवाद।